हाय फ्रेंड्स वेलकम टू आवर चैनल आज हम गुरु पूर्णिमा इस विषय पर हिंदी निबंध लिखने वाले हैं चलो तो फिर वीडियो को शुरुआत करते हैं लगभग तीन हजार ईस्वी सन पूर्व पहले आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा के दिन महाभारत के रचयिता वेद व्यास का जन्म हुआ था वेद व्यास जी के सम्मान में हर वर्ष आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा का दिन मनाया जाता है मान्यता है कि इस दिन वेद व्यास जी ने भगवान पुराण का ज्ञान भी दिया था गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा नाम से भी जाना जाता है गुरु पूर्णिमा के दिन अपने गुरुजनों के सम्मान और उन्हें गुरु दक्षिणा देने का बहुत महत्व है माना जाता है कि इस दिन अपने गुरु और गुरुतुल्य वरिष्ठ जनों को मान सम्मान देते हुए उनका आभार जरूर व्यक्त करना चाहिए साथ ही जीवन में मार्गदर्शन करने के लिए उन्हें गुरु दक्षिणा देने भी ही महत्व है गुरु पूर्णिमा के दिन व्रत दान पुण्य और पाठ पूजा का भी महत्व जाना माना जाता है कि जो मनुष्य गुरु पूर्णिमा का व्रत रखता है और दान पुण्य करता है उसे जीवन में ज्ञान की प्राप्ति होती है और जीवन के बाद मोक्ष मिलता है आषाढ़ महीने की पूर्णिमा को महाभारत के रचिता वेद का जन्म हुआ था वेद के बचपन की बात है वेद जी ने अपने माता पिता से भगवान के दर्शन की इच्छा जाहिर की लेकिन उनकी माता सत्यवती ने उनकी इच्छा पूरी करने से मना कर दिया वेद जी हट करने लगे तो माता ने उन्हें वन जाने की आज्ञा दे दी जाते समय माता ने वेद जी से कहा कि जब घर की याद आए तो ताना उसके बाद वेदव्यास जी तपस्या करने के लिए वन में चले गए वन में उन्होंने बहुत कठोर तपस्या की इस तपस्या के प्रभाव में वेदव्यास जी को संस्कृत भाषा का बहुत ज्ञान हो गया फिर उन्होंने चारों वेदों का विस्तार किया इतना ही नहीं उन्होंने महाभारत अठारह पुराण और ब्रह्मसूत्र की रचना भी की महर्षि वेदव्यास जी को चारों वेदों का ज्ञान था इसलिए गुरु पूर्णिमा के दिन गुरु की पूजा करने की परंपरा चली आ रही है वेद व्यास जी ने भागवत पुराण का भी ज्ञान दिया था ऐसा माना जाता है कि गुरु की पूजा करने से शिष्य गुरु की दीक्षा प्राप्त करते हैं जैसा कि हिंदू ग्रंथों में कहा गया है गुरु पूर्णिमा का त्यौहार गुरु व्यास के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है वह महाभारत पुराणों और वेदों के प्रसिद्ध लेखक थे उन्हें हिंदू परंपरा के अनुसार अमर माना जाता है इस पर्व को व्यास पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है इसके अलावा हिंदू पूर्णिमा कथाओं से यह भी उल्लेख किया गया है कि भगवान शिव ने ऋषियों को योग का ज्ञान प्रदान किया था आज हमने गुरु पूर्णिमा इस विषय पर हिंदी निबंध लिखने की कोशिश की है ये वीडियो आपको कैसा लगे जरूर बताना और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें वीडियो देख देखने के लिए धन्यवाद